सब्सक्राइब करें हमारे ट्रेंडिंग न्यूज चैनल को और प्रेस करें बेल आइकन को सबसे पहले खबरें पाने के लिए। मध्य प्रदेश और दिल्ली एनसीआर में अगले 24 घंटों में भारी बारिश की चेतावनी। दिल्ली एनसीआर, हरियाणा और पंजाब में रात में बारिश हुई है और अगले 24 घंटे में भारी बारिश की चेतावनी दी गई है। सितंबर खत्म होने में करीब एक हफ्ता ही बचा है, लेकिन अभी भी बारिश की विदाई नहीं हुई है। पिछले 24 घंटे में बारिश ने एमपी के इंदौर, उज्जैन से लेकर पूरब के ओडिशा और दक्षिण के आंध्र तक कहर ढाया है। दिल्ली, मुंबई में भी रात में जोरदार बारिश हुई है। देश के पूर्वी हिस्से में डे तूफान की वजह से तेज बारिश हुई है। डे तूफान से ओडिशा के मलकानगिरी जिले में बाढ़ जैसे हालात बन गए हैं। यहां पर कई जगह सड़कों पर खड़े वाहन बाढ़ में डूब गए। दिल्ली एनसीआर, हरियाणा और पंजाब में रात में बारिश हुई है और अगले 24 घंटे में भारी बारिश की चेतावनी दी गई है। दिल्ली का हाल, दिल्ली में रात भर रुक रुक कर बारिश होती रही। हालांकि बारिश इतनी नहीं हुई कि कहीं जल जमाव हुआ हो, लेकिन मौसम विभाग ने अगले 24 घंटे में दिल्ली में तेज बारिश की चेतावनी जारी की है। मौसम विभाग के मुताबिक दिल्ली एनसीआर में अगले 2-3 दिन तक बारिश हो सकती है। सफदरजंग में 25.8 मिलीमीटर और पालम में 46.0 मिलीमीटर बारिश दर्ज की गई है। मौसम विभाग के मुताबिक ये बारिश मानसून की ही है। आमतौर पर 21 सितंबर को मानसून की विदाई हो जाती है, लेकिन इस बारिश को भी मानसून की बारिश ही कहेंगे। बारिश के बाद मौसम में तब्दीली महसूस की जा सकती है। हल्की ठंडी हवाएं चल रही है। फिलहाल दिल्ली में बारिश नहीं है, लेकिन अभी भी दिल्ली के आसमान में बादल छाए हुए हैं। अनुमान है कि अगले 24 घंटे और बारिश हो सकती है, जो 2 से 3 दिन तक खिंच सकती है। मध्य प्रदेश का हाल, एमपी के इंदौर में कल देर रात शुरू हुई तेज बारिश अभी तक जारी है। बारिश की वजह से इंदौर के कई इलाकों और बस्तियों में पानी भर गया है। सड़कें तालाब बन गई हैं। रोजमर्रा के काम के लिए लोग सुबह घरों से निकले तो सड़कों पर घुटनों तक पानी बह रहा था। मौसम विभाग ने यहां भी अगले 24 घंटों के लिए भारी बारिश की चेतावनी दी है। इंदौर पुलिस ने बारिश की वजह से नालों के आसपास के रास्ते बंद कर दिए हैं। बारिश की वजह से यहां सड़कों पर पानी बह रहा है। इंदौर की खान नदी के पास ड्रेनेज लाइन फट गई है, जिसका गंदा पानी तेज बहाव के साथ नदी में जा रहा है। उज्जैन, महाकाल की नगरी उज्जैन का भी रात भर की बारिश से बुरा हाल है। सुबह से सड़कों पर पानी बह रहा है। कई जगह तो सड़कों पर घुटनों से ज्यादा पानी बह रहा है। बारिश और जल जमाव की वजह से अभी तक दुकानें नहीं खुली हैं।